Hello, I am Aniket from Tarkashastra Academy. In this video, I am going to tell you all the important topics for CMAT 2022 for all three sections, QA, LR and Verbal Ability. ठीक है ना? So it is necessary that you cover these topics first and then go, if you have time, then go for topics which are not so important. ठीक है ना? So 90% of the questions will be asked from these important topics. 10% of the question, मतलब hardly एक हाथ दो questions अगर आ गए not so important topic से तो आए, ठीक है ना? तो ऐसा तो है नहीं, exams are a bit unpredictable, एक दो एकदम आड़े तेड़े topic से भी आपको question आ सकते हैं, है ना? But वो आड़े तेड़े topic के ऊपर अभी time invest नहीं करने, अभी अपने को time invest करने है on important topics, ठीक है? If you consider अभी CMAT is one of the easiest exams. अगर आप मेरे को पूछोगे सबसे इजी एमबीए एंट्रेंस एग्जाम कौन सी है, तो वो सीमेट का एग्जाम है मेरे हिसाब से, तो ठीक है, क्योंकि यहाँ पे टाइम भी बहुत ज्यादा है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी कम है, आउट ऑफ 100 क्वेश्चंस 40 क्वेश्चंस तो आपके ऐसे ही जो 20 मिनट में हो जाएंगे, है ना? जनरल अवेयरनेस एंड आईएनई, आइदर यू नो द आंसर यू डोंट नो द आंसर, है ना? तो वो 40 क्वेश्चन तो आपके 20 मिनट में हो जाएगी, है ना? तो बचे हुए 160 मिनट्स में यू हैव टू सॉल्व ओनली 60 क्वेश्चंस, व्हिच इज वेरी इजी. एक चीज और अपने को ध्यान में यहाँ पे रखनी है कि यू डोंट हैव टू स्टडी डिफिकल्ट लेवल प्रॉब्लम्स, है ना? डिफिकल्ट लेवल का कुछ भी नहीं पढ़ना है अपने को, एकदम बेसिक बेसिक सा पढ़ना है. फॉर दोज हु यूज तर्कशास्त्र बुक्स, सॉल्व ओनली एक्सरसाइज ए, है ना? फर्स्ट एक्सरसाइज है जो बुक में, वही सॉल्व करो, एक्सरसाइज बी के तरफ मत जाओ, ठीक है ना? एक्सरसाइज ए इज मोर देन सफिशियंट फॉर सीमेट एग्जाम, ठीक है? एक्सरसाइज बी इज फॉर हायर लेवल एग्जाम्स, एक्सरसाइज ए इज फॉर इजी और मॉडरेट लेवल ऑफ डिफिकल्टी एग्जाम्स, ठीक है? इफ यू वांट टू जॉइन द क्रैश कोर्स फॉर सीमेंट, वी आर प्रोवाइडिंग क्रैश कोर्स, ऑनलाइन क्रैश कोर्स नाउ एट जस्ट 5,000 रुपीज, ओके? सो इन दिस क्रैश कोर्स वी विल बी कवरिंग ऑल द इम्पोर्टेंट टॉपिक्स, है ना? नाउ वी डोंट हैव टाइम टू कवर ईच एंड एवरीथिंग इन डिटेल, वी विल कवर ऑल द इम्पोर्टेंट टॉपिक्स in coming 3 weeks, 4 weeks, okay? And this crash course is worth only 5,000 rupees, okay? In which me and Aditya sir only will be teaching. You will have maximum 15 students in one batch. Post your exam, we'll be guiding you for VAT and PI as well. Regularly updated books, which have more than 25,000 questions, will be provided to you. Mobile app will be provided to you. CMAT national level test series will be provided to you. One-on-one mock analysis, which is our USP, through which we help you develop the strategy for the exam, that will also be provided to you. Exam specific workshops, so CMAT workshops, Aditya sir is going to post it on our YouTube channel only. Then doubt solving session is conducted every Saturday. So if you have one or two doubts, we cover it before or after the session. But if you have multiple doubts, we finish it on Saturdays. Okay, then you will be getting daily quiz on our Telegram channel. Weekly GK videos are already provided, all important updates, and all of this at the lowest fee industry, free in the industry. If you want to purchase the recorded sessions, including recorded sessions plus books plus test series, it would be for 4,000 rupees. If you want only the books, it would be 2,000 rupees. If you want only the test series, CMAT test series, it would be 1,000 rupees. If you want only recorded sessions, it would be 3,000 rupees. If you club all these three, that is 6,000, you are getting it at 4,000 only. Okay, so it is a good deal. Okay, if you want only one-on-one mock analysis, so we provide 5 mock analysis for 1,000 rupees. ठीक है, सो इफ यू नीड एनी ऑफ दीज सर्विसेज यू कैन कनेक्ट विद अस, नंबर्स विल बी प्रोवाइडेड इन द डिस्क्रिप्शन ऑफ द वीडियो. नाउ कमिंग टू आवर टॉपिक, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स फॉर क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड एंड डेटा इंटरप्रिटेशन. सो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन से है वो देख लेते हैं. अरिथमेटिक, पूरा का पूरा अरिथमेटिक इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना? तो आपका सिंपल इक्वेशन, रेशियो प्रोपोर्शन, परसेंटेज, प्रॉफिट लॉस, एसआईसी है, एवरेज मिक्सचर एलिगेशन, टाइम एंड वर्क, टाइम एक्सपेक्टेशन, हर एक चीज करके जाओ, इसके ऊपर ही आपको 50% क्वेश्चंस मिलेगी, ठीक है? नंबर्स, इसके ऊपर आपको, है ना, 50% क्वेश्चंस मतलब 8 से 10 क्वेश्चंस आपको अरिथमेटिक पे मिलेगी, है ना, आउट ऑफ 20. नंबर्स, 1 से 2 क्वेश्चन आपको मिलेगी नंबर्स पे. ज्योमेट्री,
4 से 5 ज्यादा हो गए, 3 से 4 क्वेश्चंस आपको मिलेंगे ज्योमेट्री पे, फिर सर्ट्स पे एक क्वेश्चन, सीरीज पे एक क्वेश्चन, पीएनसी प्रोबेबिलिटी पे एक क्वेश्चन, बेसिक डेटा इंटरप्रिटेशन के ऊपर आपको एक 3 से 4 क्वेश्चंस आएंगे, है ना। अभी ऐसा हो सकता है कि सीरीज के ऊपर क्वेश्चन ही ना आए, है ना, पीएनसी प्रोबेबिलिटी के ऊपर क्वेश्चन ही नहीं आए, है ना, ऐसा हो सकता है। आई एम टेलिंग यू बेस्ड ऑन द प्रीवियस ईयर ट्रेंड्स, है ना, पिछले 2-3 साल के मैंने सीमेट के पेपर्स देखे, उसके बेसिस पे मैं बता रहा हूँ कि यार यार हाँ प्रोबेबिलिटी पे भी एक बार सवाल आया था, कभी इस पे सवाल आया था, ठीक है ना। अभी नॉट सो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स, इसमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन के ऊपर मेरे को हार्डली कोई क्वेश्चन दिखा, मतलब दिखा ही नहीं, फंक्शंस के ऊपर क्वेश्चंस नहीं दिखे, इनइक्वालिटीज के ऊपर क्वेश्चंस नहीं दिखे, एंड लॉगरिदम के ऊपर भी क्वेश्चंस नहीं दिखे, ठीक है ना। तो ये टॉपिक्स ये बाद में अगर टाइम बचता है तो इसके बेसिक्स देख ले, है ना, आने के लिए तो एक आधी क्वेश्चन आ सकता है, तो बस बेसिक देख लेना कि क्या है, बट ये टॉपिक्स अगर आप छोड़ के भी गए तो भी ज्यादा नुकसान नहीं होगा, ये समझ के चलो, ठीक है। देन लॉजिकल रीजनिंग, लॉजिकल रीजनिंग में अपने को समझना पड़ेगा जो सिंगल सिंगल क्वेश्चन आते हैं ना उसके ऊपर ज्यादा, सिंगल सिंगल क्वेश्चन वाले टॉपिक्स है उसके ऊपर ज्यादा क्वेश्चन आएंगे, जैसे डायरेक्शंस हो गया, ब्लड रिलेशन हो गया, नंबर एंड लेटर सीरीज हो गई, है ना, सीरीज रहते 4 नंबर दिए रहते, अगला नंबर कौन सा, है ना, या फिर नंबर एंड लेटर एनोलॉजी, कोडिंग डिकोडिंग के ऊपर क्वेश्चंस, ऑड मैन आउट कौन सा है, ये क्वेश्चन, सिंबल्स एंड नोटेशंस वाले क्वेश्चंस, ठीक है, फिर वो इन ये ग्रेटर देन लेस देन इक्वल टू, ग्रेटर देन इक्वल टू लेस देन इक्वल टू, ये वाले क्वेश्चन, वर्ड फॉर्मेशन, डिजिट सीक्वेंस, नंबर ऑपरेशन, इनके ऊपर क्वेश्चन, क्रिटिकल रीजनिंग डेफिनेटली तुमको 3 से 4 क्वेश्चन मिलेगी इसके ऊपर, क्रिटिकल रीजनिंग। नाउ इट इंक्लूड स्टेटमेंट अजम्पशन, स्टेटमेंट कंक्लूजन, इन्फरेंस, स्ट्रॉन्ग एंड वीक आर्ग्यूमेंट, कॉज एंड इफेक्ट एक्सेट्रा, ठीक है। सिलोजिज्म के ऊपर मेरे को एक हाथ दो क्वेश्चन दिखे, कैलेंडर्स एंड क्लॉक्स दोनों के ऊपर एक एक क्वेश्चन तो आना ही आना है ना, पिछले 2-3 सालों में हर बार क्लॉक्स एंड कैलेंडर्स के ऊपर क्वेश्चन आए, और एकदम पिद्दी सा क्वेश्चन, ऐसा कि मतलब तुम मजाक मजाक में हंस के निकाल दोगे। एंड बेसिक पजल्स, बेसिक पजल्स मतलब एकदम बेसिक सा लिनियर अरेंजमेंट, एकदम बेसिक सा फ्लोर अरेंजमेंट, मतलब ऐसा सिंगल क्वेश्चन वाला जो मतलब आपको सॉल्व करने में शर्म आएगी, इतना इजी, ठीक है। अभी नॉट सो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स, लेंदी पजल्स नहीं आएगी आपको, इनपुट आउटपुट वगैरह जैसा नहीं आएगा कुछ, एंड नॉन वर्बल रीजनिंग जो अपने को डायग्राम्स दिए रहते हैं, नेक्स्ट डायग्राम कौन सा है वो सब पूछते हैं, वो सब नहीं आएगा, ठीक है ना। तो ये लॉजिकल रीजनिंग का इम्पोर्टेंट पार्ट है। नेक्स्ट है वर्बल एबिलिटी, वर्बल एबिलिटी में एकदम बेसिक आरसीज रहते हैं, मतलब मतलब टाइम्स ऑफ इंडिया के लेवल के भी नीचे, है ना, इतना इजी सा क्वेश्चन रहेगा जिसमें एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन ऐसे रहेगा, और ऐसा जनरली एक ही आरसी आता है, ठीक है। फिर पैरा समरी के क्वेश्चन आते हैं एकदम इजी सा, वोकैबुलरी के ऊपर बहुत ज्यादा वेटेज रहता है, मतलब तुम पकड़ के चलो 8 से 10 क्वेश्चन तो वोकैबुलरी के ऊपर ही मिलेगा आपको, क्या क्या रह सकता है, सिनोनिम्स रह सकते हैं, एंटोनिम्स रह सकते हैं, फ्रेज का क्या मीनिंग है, ये फ्रेज का क्या यूज है, ऐसा फिल इन द ब्लैंक्स, तो सिंगल ब्लैंक फिल इन द ब्लैंक रह सकते हैं, डबल ब्लैंक फिल इन द ब्लैंक्स रह सकते हैं, है ना। प्रॉपर यूजेज ऑफ द वर्ड, एक वर्ड दिया रहेगा और 3 स्टेटमेंट्स दिए रहेगी, कहाँ पे ये वर्ड प्रॉपरली यूज हुआ है ये पूछेंगे, ठीक है ना। मिसस्पेल्ड वर्ड्स, गलत स्पेलिंग दे देंगे, कौन सी स्पेलिंग सही है ऐसा पूछेंगे, है ना। तो वोकैबुलरी के ऊपर अच्छा खासा वेटेज रहेगा। ग्रामर, ग्रामर के ऊपर भी अच्छा खासा 4 से 5 क्वेश्चन आपको ग्रामर के ऊपर मिलेंगे, एक आधी क्वेश्चन आपको पैरा जम्बल पे भी मिलेगा, ठीक है, पैरा समरी पे एक आधी क्वेश्चन मिलेगा ऐसा, ठीक है। ग्रामर का सेंटेंस करेक्शन, विच ऑफ द फॉलोइंग 3 स्टेटमेंट्स इज, विच वन ऑफ द फॉलोइंग 3 स्टेटमेंट्स और विच वन ऑफ द फॉलोइंग 4 ऑप्शंस इज ग्रामेटिकली करेक्ट, है ना, ऐसे टाइप के स्टेटमेंट्स, ऐसा टाइप का ग्रामर रहेगा उसमें। अब इम्पोर्टेंट टॉपिक्स क्या है, बड़े बड़े आरसी नहीं आएंगे, है ना, बड़े बड़े डिफिकल्ट आरसी नहीं आएंगे, पैरा फॉर्मेशन वाले क्वेश्चंस नहीं आएंगे, पैरा कंप्लीशन वाले क्वेश्चंस नहीं आएंगे, क्लोज टेस्ट नहीं आएगा, ठीक है। नाउ जनरल अवेयरनेस एंड आईएनडी, इसके लिए कितना भी जान लगा लो, अपने वो टारगेट रखना है। जनरल अवेयरनेस में टोटल 20 क्वेश्चंस में से मेरे को 10 से 11 क्वेश्चन सही करने हैं, आईएनडी में 20 क्वेश्चंस में से मेरे को 13-14 क्वेश्चन सही करने हैं। इसके लिए वी आर प्रोवाइडिंग वीकली वीडियोस, है ना, वीकली यूट्यूब पे
वीडियोस आ जाते हैं। आईएनडी का अपन एक सीरीज चला है, 10 सेशंस का सीरीज है ना, 10 सेशंस का एक सीरीज है आईएनडी का, वो एक सीरीज चला है अपन ने, वो देखो। एंड कोई भी सोर्स चलेगा, है ना, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि सिर्फ हमारा ही सोर्स देखो, है ना, ऐसा नहीं है कि हम हमारा ही प्रमोशन करना चाहते हैं। ऑब्वियसली हम हमारा प्रमोशन करना चाहते हैं, बट द एंड गोल इज कि आपका कोई अच्छे कॉलेज में हो जाए। सो वॉट एवर यू फील इज गुड, वॉट एवर यू फील इज सफिशेंट फॉर योर प्रिपरेशन, इन्वेस्ट योर टाइम इन दैट, है ना। तो मतलब कोई दूसरे क्लासेस का भी आपको जनरल अवेयरनेस का सही लगता है उसमें जाओ, किसी का आईएनई का अच्छा लगता है वो देखो, नो वरीज, जस्ट इन्वेस्ट 1 आवर फॉर जनरल अवेयरनेस एंड 1 आवर फॉर आईएनई, ठीक है ना। इससे ज्यादा मत करो, क्योंकि इससे ज्यादा करने जाओगे, इससे ज्यादा करने जाओगे तो सॉल्व नहीं, मतलब ध्यान भी नहीं रहेगा, है ना। जस्ट मेक श्योर कि आप अपने अपने नोट्स बनाते चलो, एंड आप रिविजन करते चलो, क्योंकि ये ऐसी चीज है, इट इज वेरी वोलेटाइल, आज याद में रहेगा कल भूल जाओ, ठीक है ना। तो बहुत ज्यादा टाइम भी मत इन्वेस्ट करो, क्योंकि तुम बहुत ज्यादा टाइम इन्वेस्ट करने जाओगे, तुम टारगेट रखोगे कि मेरे 15-16 क्वेश्चन आने चाहिए जनरल अवेयरनेस में सही, तो वो 15-16 क्वेश्चन लाने के लिए फिर वो यूपीएससी वाले बंदे जितना पढ़ाई करना पड़ेगा, उतना टाइम नहीं है अपने पास, क्योंकि बाकी सेक्शंस में अपने को स्कोर करना है। एंड वी हैव हैड स्टूडेंट्स जिन्होंने पिछले साल सीमेट में 25 क्वेश्चंस में से 25 क्वेश्चंस सही किए हैं, एंड लॉजिकल रीजनिंग में भी 25 क्वेश्चंस में से 25 क्वेश्चंस सही किए हैं, ठीक है ना। तो सीमेट में ये पॉसिबल है। अभी ये साल अगर आप टारगेट रखोगे तो आप 20 में से 20 क्वांट में सही कर सकते हो, 20 में से 20 एलआर में सही कर सकते हो, 20 में से 15-16 वर्बल में सही कर सकते हो, ठीक है। बट जनरल अवेयरनेस एंड आईएनडी में एक फिजिबल टारगेट लेके जाना पड़ेगा, है ना। बहुत ज्यादा पढ़ाई कर लोगे इसके बारे में तो कुछ ध्यान में भी नहीं रहने वाला है, यू जस्ट बी वेस्टिंग योर टाइम, जस्ट फोकस ओनली फॉर 1 आवर ऑन बोथ दीज सेक्शंस, अपने आप आएगा 10-11 क्वेश्चंस आएंगे, काफी सारे क्वेश्चंस कॉमन सेंस से ही सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। तो ऐसी प्रॉपर प्रिपरेशन करो, दिन का 5-6 घंटा तो भी इन्वेस्ट करो फॉर नेक्स्ट 3-3.5 वीक्स, आपका डेफिनेटली निकलेगा। टारगेट करो कि मेरे को 300 नंबर लाना है, ठीक है ना, तो 300 नंबर लाना है तो आपके 20 क्वेश्चन तो इधर ही चलेगा ना, है ना, 10 क्वेश्चन इधर एंड 10 क्वेश्चन इधर, है ना, तो आपके 20 क्वेश्चन तो इधर ही चलेगा। अभी 20 क्वेश्चन मतलब जिसके आपको मार्क्स नहीं मिलेगी, ऐसा बोल रहा हूँ, यहाँ पे आप 10 क्वेश्चन सही करोगे और 10 क्वेश्चन तो 20 क्वेश्चन तो 80 मार्क्स तो आपके इधर ही चले गए, है ना। तो आपके पास स्कोप कितना बचता है 20 मार्क्स का, एंड ये 20 मार्क्स का स्कोप इन क्यूए एलआर एंड वर्बल इज मोर देन सफिशियंट, अगर आप स्मार्टली सॉल्व करते हो तो, ठीक है। और कोई दिक्कत है यू कैन कनेक्ट विद अस, वी आर अवेलेबल ऑन यूट्यूब, फेसबुक एंड इंस्टाग्राम, और विजिट आवर वेबसाइट tarkashastra.co.in, और सेंड अ व्हाट्सएप मैसेज ऑन द नंबर्स गिवन इन द डिस्क्रिप्शन। थैंक यू सो मच, जय हिंद।